दोस्तों फाइनली मेथी हार्वेस्टिंग का टाइम आ गया है। घर में उगाई हुई मेथी की बात ही अलग होती है। ये प्योर ऑर्गेनिक होती है, बिना खाद और दवाई की। इसकी खुशबू और टेस्ट लाजवाब होता है। आज हम मेथी की हार्वेस्टिंग करते हैं और इसके आज बनेंगे पराठे, जो मेरे बच्चों को बहुत पसंद है। इसलिए चलिए दोस्तों मेथी की हार्वेस्टिंग लेते हैं। मेथी बहुत गुण होते हैं मेथी में, जो हमारी त्वचा और बाल